हेलो गाइस, आज फाइनली मैं जा रही हूँ सूरत और मैं पहली बार सूरत जा रही हूँ। तो एक्साइटमेंट भी है, थोड़ा अजीब भी लग रहा है बहुत ज़्यादा, और पता नहीं अजीब अजीब सा लग रहा है। और हम ट्रेन में बैठे थे तभी ये नदी आया कि समुंदर है पता नहीं, बट बहुत बड़ी है गाइस, आप खुद ही देख सकते हैं। अगर आप इसका नाम जानते हैं तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और ये हमारा फर्स्ट सूरत का एक्सपीरियंस है, थोड़ा अजीब लग रहा है पर ठीक है, कोई बात नहीं, देखते हैं आगे।